चिड़िया सफेद गुलाब से प्यार करती थी। एक दिन उसने नम आंखों से जताया कि मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ। गुलाब अपनी अकड़ में बोला, जब तक मैं लाल नहीं हो जाता तब तक मुझे प्यार नहीं होगा। चिड़िया बोली, ऐसा मत करो, मैं आपके बिना अधूरी हूँ। गुलाब गुस्से में बोला, बोल दिया ना, जब तक लाल नहीं हो जाता तब तक मुझे प्यार नहीं होगा। चिड़िया इंतजार में गुलाब के कांटों पर लेट गई और नुकीले कांटों से लहू लुहान हो गई। चिड़िया के खून से गुलाब लाल हो गया। अब गुलाब बोला, मैं तुझे प्यार करता हूँ, बट अफसोस चिड़िया तब तक मर चुकी थी। यही हाल आज के प्यार का है। तुम जिसकी जितनी कदर करोगे, जितना खुश रखने की कोशिश करोगे, वो तुम्हारे लिए उतना ही बेपरवाह होगा।